कोई भी अपनी जगह से नहीं ले, चुपचाप खड़े हो। मैंने कहा चुपचाप अपनी जगह पे खड़े रहो, कोई भी आवाज नहीं निकालेगा वरना गोली से उड़ा दूंगा। अबे तू आदमी है कि पटाखे की दुकान? ओह नो! अबे तू बारातों में आतिशबाजी का ठेका क्यों नहीं ले लेता? अरे मैंने कहा कोई भी गोली मार गोली। ऐसे सड़ सड़ के मरने से अच्छा है तू एक बार मार। It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.